प्रेज़ जय मसीह की परमेश्वर की जीवित भयंकर उपस्थिति में आप सभी का तहे दिल से स्वागत है। स्वागत है एक बार फिर से मानव कुमार की धरती पर से। और समय वही है दोपहर का, और इस समय 11 जुलाई परमेश्वर धन्यवाद फ्राइडे का दिन। मैं इसलिए ये तारीखें बताता हूँ, जैसे मैं पहले बता चुका हूँ, ताकि आपको पता चल सके ये वीडियो कब बनी थी, है ना। हाँ, अगर नेटवर्क इशू नहीं होता तो उसमें मैं तारीख नहीं बोलूँगा, मुझे पता है कि आज बनानी है और आज ही डालनी है, तो कोई टेंशन नहीं, ठीक है। तो सारी बातें के मिलकर धन्यवाद करते हैं परमेश्वर को, और आइए प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद करते हैं पिता, आज का वचन प्रार्थना संदेश सब तेरी ओर से हो, यीशु मसीह के नाम से, आमीन। और ये टूर जो इस समय जो मैं टूर पे था 7 जुलाई और 17 जुलाई, यानी कि 7 से 17 जुलाई का टूर, इसी के बीच में ये प्रार्थना आप देख रहे होंगे। एंड कुमार से बहुत सारी प्रार्थना आपको सुबह मिलेगी, ये प्रार्थना भी आपको सुबह मिल रही है, परमेश्वर धन्यवाद करते हैं। और कई प्रार्थना है जो एक दो जगह और दिखाई जाती है। देखो, ऐसा होता है कि परमेश्वर मुझे अलग अलग लोग हर चैनल पे दे रखे, है ना। और जो परमेश्वर मुझसे कहते हैं कि बेटा इस वीडियो को भी आप दूसरी जगह जाए, ताकि वहाँ भी प्रकाशन हो सके, आमीन। तो खुदा का धन्यवाद करता हूँ। और जो टाइमिंग प्रार्थना है वो आपको मिल रही है। हाँ, लाइव में इशू हुआ था वीडियो का, कि लाइव के लिए तो हमें लाइव इंटरनेट चाहिए, है ना। उसमें ऐसा नहीं होता कि हाँ, जो टेलीकास्ट लाइव होता है उसको मैं डाल देता हूँ और वो टेलीकास्ट चलता रहता है। खैर, वो तो अलग बात है, उसके लिए भी हैवी नेट चाहिए होता है। लेकिन जो वीडियो मेरे पास ऑलरेडी पहले से अपलोड थी वो आपके पास आ रही थी, उसमें दिक्कत नहीं हुई। तो यही तो होता है, देखो फ़ायदा, परमेश्वर यही तो चाहता ना, एडवांस चीज़ें जो रखता है। आज मैं इस टूर पर आया, है ना, 20-25 वीडियो बना ली, ये आपकी फ्यूचर में काम आती है। कहीं भी मैं जाता हूँ, कहीं इधर होता है, बारिश का समय चल रहा है, इंटरनेट नहीं आया, लाइट नहीं आई, तो आपको दिक्कत ना आए, हालेलुया। और इसलिए परमेश्वर पहले से सारे काम पूरे करता है, क्योंकि परमेश्वर की योजना वाकई में अद्भुत होती है। और अगर आप परमेश्वर की योजना जानना चाहते हो, उसकी कल्पना जानना चाहते हो, तो आज वो प्रकाश मुझे अभी दिया खुदा ने, वो प्रकाश मैं आपको शेयर करूंगा। बहुत लोग कहते हैं परमेश्वर की इच्छा क्या है हमारे लिए, परमेश्वर की योजना क्या है हमारे लिए, है ना। ठीक है, आपको नहीं पता क्या बनोगे, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि खुदा हमारे लिए क्या सोचता है, खुदा हमारे लिए क्या चाहता है, हालेलुया। कई प्रकार हम अपनी इच्छा करते हैं। ठीक है, एक बात कहना चाहता हूँ, अगर आपको समझ नहीं आ रहा ना कि आप क्या बनोगे, आप प्रार्थना में क्या बनोगे, आपकी कॉलिंग क्या है, आप खुदा के साथ बैठो, खुदा के साथ बैठा मतलब है बाइबल के साथ बैठो, प्रार्थना करो और कहो परमेश्वर अपनी इच्छा मेरे पे प्रकट कर, आमीन। और आप ये सोचते हो ये बीमारी मुझे मार देगी, है ना, ये क्या चीज़ चल रहा है। कई बार ऐसा होता है कि हमारी प्रार्थनाएं हम करते तो है, नहीं सुनता परमेश्वर। कई प्रकार ऐसा होता है कि हम प्रार्थना के साथ साथ उनके साथ भी तकलीफ में होते, और हम सोचते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है ना। क्या परमेश्वर की योजना हमें मानने की है, क्या परमेश्वर की कल्पना है हमारे लिए दुख देने के लिए। मान लो जैसे यूसुफ गड्ढे में गया, है ना, ऐसी कई चीज़ें हैं जो हमें बंदी गृह में, एक शैतानी बंदी गृह, है ना, बीमारी का, तकलीफ का, कर्जे का, और हम सोचते हैं कि शायद हमारा बचना नामुमकिन है। तो आज परमेश्वर की योजना और उसकी कल्पना क्या है हमारे लिए, वो मैं बताता हूँ इस वचन के द्वारा। आइए पहले प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद करते पिता, आज का वचन सबके जिम्मे कार्य करे, यीशु मसीह के नाम से, आमीन। जब मैंने बाइबल खोली तो मुझे नहीं पता था मैं कौन सा वचन दूंगा, क्या दूंगा, लेकिन अचानक से परमेश्वर ने मेरे मन में एक चीज़ डाली, अब वही है वचन है यिर्मयाह 29 अध्याय उसका 11, यिर्मयाह 29 का 11 लिखा है, क्योंकि यहोवा की वाणी है, मेरी नहीं, आपके नहीं, परमेश्वर की वाणी है। बाइबल सच्ची है ना। क्योंकि यहोवा की वाणी है कि जो कल्पना मैं तुम्हारे विषय में करता हूँ, है ना, आपके बच्चों को लेकर, आपकी धन संपत्ति को लेकर, आपके विषय में, विषय का मतलब है आपके लिए, है ना, आपके विषय में, आपके परिवार को लेकर, आपके कारोबार को, जो खुदा सोचता है, जो खुदा आपके लिए कर रहा है ना, उसको आप जानो। आप परमेश्वर में हो, है ना, आप परमेश्वर में हो, अब नाश नहीं हो सकते, आपको कोई नाश नहीं कर सकता। आप खुदा में हो, आप सेफ हो, हालेलुया। और आप खुदा में होने के बाद बड़े चल रहे हो, बड़े सतर्क चल रहे हो, फिर भी रुकावट, परेशानी आ रही। जैसे यूसुफ के जीवन में कोई पाप नहीं था, फिर भी उसको जेल में जाना पड़ा। डैनियल के जीवन में कोई पाप नहीं था, उसको शेर के मन में जाना पड़ा। शद्रक मेशक अबेदनगो के जीवन में कोई पाप नहीं था, उन्हें आग में जाना पड़ा। कई प्रकार ऐसा होता है, और हमें लगता है शायद ये बीमारी मृत्यु के लिए, जैसे लाजर के लिए, हाँ, लाजर भी मृत्यु में आया। तो ऐसी हर चीज़ हमें दिखती है कि शायद हो सकता है ये हमारे लिए हानि के लिए, लेकिन ये वचन मेरे और आपके लिए। यहाँ लिखा है, क्योंकि यहोवा की ये वाणी है, क्योंकि यहोवा की ये वाणी है कि जो कल्पना मैं तुम्हारे विषय में करता हूँ, उसे बोलो, ऐसे बोलो, मेरे विषय में जो करता है ना, उन्हें मैं जानता हूँ। हम नहीं जानते, उन्हें परमेश्वर जानता है, हालेलुया। परमेश्वर जानता है, उन्हें परमेश्वर क्या है, उसे मैं जानता हूँ, है ना, उन्हें मैं जानता हूँ। वे हानि के नहीं वरन कुशल ही है। ही का मतलब होता है 110%, यानी कि पूरा 100%, है ना, कुशल ही की है आपके लिए, मेरे लिए। जो खुदा की योजना है वो बेस्ट प्लानिंग में हम है,
हानि के हो नहीं सकते। ठीक है, दिख रहा होगा आपको, है ना, दिख रहा होगा। जैसे यूसुफ कह सकता है अरे मैं तो जेल में, अब तो मैं गड्ढे में, है ना। डैनियल कह सकता है अरे मैं तो शेरों की माद में, शदमशो कह सकता है ना, या लाज़र की बहनें कह सकती है। ये कौन सी योजना है, लगता है ऐसा, लेकिन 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 अंत में हमारी आशा पूरी करेगा। यहाँ लिखा है क्योंकि यहोवा की वाणी है कि जो कल्पना मैं तुम्हारे विषय में जानता हूँ उन्हें मैं जानता हूँ, वे हानि की नहीं कुशल की है, और अंत में तुम्हारी आशा पूरी करूँगा। अंत का मतलब जब वो समय आ जाता है, जब वो पूरा समय हो जाएगा। जैसे लाजर मर चुका था, लेकिन अंत में क्या हुआ, परमेश्वर ने उसको जीवित कर दिया, है ना। शद्रक मर चुके आग में, लेकिन अंत में क्या है, जीत हुई, है ना। उसी प्रकार से हमारी आशा को परमेश्वर क्या करेगा, बचाए रखेगा। आमीन। तो आप आज ये जान लो, यही समझ लो, खुदा की योजना, खुदा की प्लानिंग आपके लिए, आपके बच्चों के लिए हानि की नहीं कुशल की है, और ये आप गवाही दोगी यीशु मसीह के नाम से। आमीन। आइए प्रार्थना करके धन्यवाद करते हैं हॉलीकॉस्ट इन द नेम ऑफ जीसस। इस प्रार्थना वचन के द्वारा आज बहुतों को पता चल रहा है, बहुतों के विश्वास और प्रेम बढ़ रहा है। मैं विश्वास करता हूँ बहुत लोग सोच रहे थे कि हमारे लिए योजना क्या है, हम नष्ट होने वाले नहीं। पिता आप कह रहे हो कि जो योजना, जो कल्पना आप हमारे लिए करते हो उन्हें आप जानते हो, वो हानि की नहीं कुशल की है। मैं डिक्लेयर करता हूँ उनका कुशल इनके जीवन में आ रहा है, और ये उस परिस्थिति से बाहर आ रहे जिस परिस्थिति में अभी है, यीशु मसीह के नाम से। आमीन। गॉड ब्लेस यू। प्रभु आपको बहुत ऐसे आशीष दे। जय मसीह की।